ना पेट भरने के लिए ढंग का खाना है और ना ही पहनने के लिए ढंग के कपड़े हैं। आखिर कब तक ऐसा चलता रहेगा? मेरी सारी दोस्त बहुत ही अमीर हैं। जब भी कॉलेज आती हैं डिजाइनर कपड़े पहने हुए होती हैं और सबके हाथ में एप्पल फोन होता है। बस मैं ही अकेली हूँ जिसके हाथ में फोन नहीं होता। फोन तो छोड़ो, सबसे बेकार कपड़े भी मैंने ही पहने हुए होते हैं। बस कर लाडो बेटी, हम शुरू से गरीब नहीं थे, ये तो हालात ने हमें गरीब बना दिया है। जब तेरे पापा होते थे तो हम भी बड़े अमीर थे। हमारे पास भी पहनने ओढ़ने और खाने के लिए सब कुछ बहुत अच्छा होता था। जब से तेरे पापा गए हैं तब से ही हमें इन मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। फिर भी मैंने क्या कोशिश नहीं की तेरा पालन पोषण करने के लिए। सबके घर में काम करती हूँ ताकि तू खुश रह सके। बस बस माँ, मैं वो सब कुछ नहीं जानती। तुम तो बस अब मेरी अमीर घर में शादी करवा दो जहाँ मैं खुश रह सकूं। फिर एक दिन सोना कबूतरी अपने बेटे बबलू कबूतर को लेकर के आती है टूनी चिड़िया से उसकी बेटी लाडो का रिश्ता मांगने के लिए। वे लोग काफी अमीर होते हैं। देखिए टूनी जी, आपकी बेटी हमें बहुत पसंद है, पर पसंद से क्या होता है वो तो आप ही जानती है ना। चलिए अब मुद्दे की बात करते हैं। क्या आप दहेज में 1 लाख रुपए दे पाएंगी? तो ही हम आपकी बेटी को अपनी बहू बना पाएंगे। बेटी एक अच्छे घर में चली जाए, इससे अच्छा तो कुछ भी माँ बाप के लिए नहीं हो सकता। मैं कैसे भी करके 1 लाख का इंतजाम कर दूंगी। बस आप मेरी बेटी को अपनी बहू बना लीजिए। फिर लाडो चिड़िया की शादी बबलू कबूतर के साथ हो जाती है। लाडो अपने ससुराल में बड़े ही ऐशो आराम से रहती है। फिर बबलू कबूतर लाडो से एक दिन कहता है कि लाडो, तुम्हारा अपने घर जाने को मन नहीं करता। तुम्हारी माँ तुम्हारे आने के बाद कितनी अकेली पड़ गई होगी। फिर वह दोनों मिलकर के अपनी माँ के घर जाते हैं। माँ जब अपनी लाडो बेटी से मिलने लगती है, माँ मैंने बड़े ही कीमती गहने पहने हैं, तुम थोड़ा दूर से मिलो, कहीं मेरे कीमती गहने गिर न जाएं। माँ चुपचाप खड़ी अपनी लाडो बेटी की बातें सुनती रह जाती है और पास में खड़ा बबलू कबूतर यह सब देख रहा होता है। वह सब लाडो को समझाता है कि ये सब करना सही नहीं है, लेकिन लाडो बेटी के तो सर पर अमीरी का पर्दा पड़ा होता है, उसको कुछ भी समझ नहीं आता। लाडो, पिछले 6 महीने से तुमने अपनी माँ की खबर नहीं ली। तुम जानती हो तुम्हारी माँ के सर से अब वह छत जा चुकी है, क्योंकि तुम्हारी शादी पर उन्होंने 1 लाख रुपया जो लगाया था वह सब उनका कर्जे में चला गया है। अब उन्हें अपना घर भी बेचना पड़ा है। तुम्हारी वजह से वह अब दर दर भटक रही हैं और तुम ऐसी बेटी हो कि तुमने उनकी खबर तक नहीं ली। लाडो बेटी यह सुनकर के बड़ा दुखी होती है, उसको बड़ा ही ज्यादा रोना आता है। वह अपनी माँ को जगह जगह पर ढूंढती है। बड़ा ढूंढने के बाद उसको उसकी माँ एक पेड़ के नीचे बैठी हुई मिल ही जाती है। माँ, मुझसे गलती हो गई माँ, मुझे माफ कर दो। तुम्हारे प्यार के सामने इन गहनों की कुछ भी कीमत नहीं है। आज से तुम मेरे साथ हमारे घर में रहोगी, मुझे माफ कर दो माँ। ये कहानी यही समाप्त होती है। धन्यवाद। अगर आपको कहानी अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हो सके तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा।